हेलो यूट्यूब, क्या हाल है सब दोस्तों का। दोस्तों मैं आज आपको दिस टॉप सैमसंग SM-T585 का ग्लास कैसे चेंज करते हैं वो मैं आपको बताता हूँ। तो ये टूट गया है कस्टमर का और मैंने नया बाय किया है। ये देखें, अब हम इसको रिप्लेसमेंट करेंगे इसके साथ। और सबसे पहले आप इसको आराम से खोलेंगे। जी, आपको सबसे पहले इसकी मदद से टैबलेट को ओपन करना है। इस तरफ से ये देखें, इसको आराम से इसके अंदर डालेंगे और इस तरह करते जाएंगे और ये खुलती जाएगी टैबलेट। सबसे पहले आपको इसको अलग करना पड़ेगा, ये पीछे वाले पार्ट्स को। एक हाथ से बहुत मुश्किल है, इसलिए मैं कैमरा थोड़ी देर रोकता हूँ, फिर आपको बताता हूँ। जी, ये मैंने खोल दिया। ये देखें, बहुत इजी है, इतना मुश्किल नहीं है इसको खोलना। सिर्फ आप यहाँ पे साइड पे करते जाएं और खोल के ऐसे ऐसे करते जाएं तो इसकी मदद से आप खोल सकते हैं। और ये मैंने सेपरेट कर लिया। और आपको फिर दोबारा बताने लगा हूँ, कोई भी नया पार्ट्स लगाने से पहले उसको पहले चेक कर लें। अब हम इसको टेस्ट करेंगे कि ये काम करती है या नहीं। इससे पहले हम इसको यहाँ से फ्री करेंगे। बहुत एहतियात के साथ इसको आप ऊपर करें ताकि आपसे ये टूट ना जाए। ठीक है, फिर इसको आप निकाल लें। ठीक, ये मैंने वो स्ट्रिप निकाल के ये नए वाली लगा दी, अटैच कर दी है। अब इसके पावर ऑन करेंगे। ये ऑन हो गया है। सैमसंग गैलेक्सी टॉप A6। हम इसका टच चेक करेंगे। टच चेक करने के बाद फिर हम इसका ये स्क्रीन को चेंज कर उतारेंगे। स्क्रीन उतारने का बहुत इजी तरीका है। आपको जो आपके घर में ही है, आपके हेयर जिससे ड्राई करता है, उसकी मदद से आप सिर्फ इसको साइड पे इधर इधर हवा देते जाएं, चारों तरफ हवा दें। गर्म हवा, जब ये हीट हो जाएगा, इसके नीचे टेप लगी होती है, ये देखें, ये इधर टेप लगी हुई है इसका। ये टेप जब गर्म होती है तो अपना जो चिपकी होती है वो चेंज हो जाती है। ये देखें, टच काम कर रहा है। जब मैं इधर फिंगर अपनी करता हूँ, ये देखें, इसका मतलब है टच ठीक है इसका। अब हम इस टच को लगा सकते हैं। ये देखें, मैं इधर फिंगर करूँगा और उधर वो मूव करेगी। ये देखें, पूरा टच ठीक है। कोई भी चीज़ नहीं लगाने से पहले आप इसको एक दफ़ा तसल्ली कर लें। अब हम इसकी पावर ऑफ करेंगे। पावर ऑफ करने के लिए थोड़ी सी मुश्किल बनेगी मुझे, क्योंकि मुझे इसके एग्जैक्ट नहीं पता कि कहाँ पे इसको टच करना है। चलो, फिर भी वैसे भी कोई टेंशन नहीं। आप इसको वैसे इस तरह बटन दबा के इसको लाइट ऑफ कर दें। और अब मैं आपको बताता हूँ कि आपने इस गिलास को उतारना कैसे है। जी, ये देखें, ये है ड्राई। इसकी वजह से आपने इस तरह इसको जैसे भी है चारों तरफ से करना है। डिस्प्ले के ऊपर याद रहे, आप डिस्प्ले के ऊपर ज़्यादा हीट नहीं करनी, सिर्फ आप साइड पे हीट करते रहें चारों तरफ आराम से। जब ज़्यादा गर्म हो जाए फिर आप जो है ना, इसको बहुत आराम से इसको आप उतार सकते हैं इसकी मदद से। और ये कार्ड है,
इस दोनों की मदद से आप इसको बड़ा इजी उतार सकते हैं, इतना मुश्किल नहीं है, लेकिन आप ज़्यादा हीट डिस्प्ले पे नहीं देनी। मैं ज़रा हीट अप कर लूँ, आपको शोर ना आए इस वजह से। ज़रा जी मैंने अब इसको हीट अप कर लिया, गर्म हो गया। अब इस कार्ड की मदद से और इसकी मदद से आप बहुत एहतियात के साथ, नीचे डिस्प्ले पे आपके ज़रब ना आए, इसलिए आप इसको बड़ी एहतियात के साथ इधर से आराम के साथ इसको उखाड़ें एक दफ़ा। ये देखें बड़े आराम से ये उखड़ जाएगी, इसकी इतनी टेंशन नहीं है। उसके बाद आप ये कार्ड डाल लें इसके अंदर। जब आप कार्ड डालेंगे तो फिर ये बहुत इजी तरीके के साथ आपका उतरने के लिए काबिल हो जाएगी, क्योंकि ये पहले बहुत ज़्यादा टूटी हुई है, इस वजह से ये इसके पीस जो है ना वो टूट रहे हैं। के नीचे सिर्फ टेप लगी हुई है और कोई टेंशन नहीं है कोई। ये देखें ये टेप